हमने ये प्रोडक्ट इस्तेमाल किया खांसी की। वासा अमृत। यस सर ने खांसी के लिए वासा अमृत सिरप आता है वो इस्तेमाल किया खांसी था। मुझे कई दिनों से आ रही थी, तो मेरी मुलाकात भगत जी से हुई, तो उन्होंने कहा कि ये मेरे पास सिरप है तो आप उसको इस्तेमाल करिए तो आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा रिस्पॉन्स। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, मैंने विश्वास नहीं किया, तो मैंने कहा कि ये आप मुझे दीजिए, अगर मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो मैं इसको इस्तेमाल करूँगा और लोगों को इस्तेमाल कराऊँगा। तो बैंक में मैं जॉब भी करता हूँ, तो वहाँ एक होम गार्ड आते हैं राजेंद्र प्रसाद पांडे, तो उनको मैडम को दिक्कत थी खांसी वाली, तो मैंने उनको मैडम को दिया तो दोबारा ले गए, तो कहा कि आपके प्रोडक्ट बहुत अच्छा काम किया है, तो बोले कि रत्नेश जी आप दोबारा लाइए, तो उन्होंने दोबारा मांग की इसकी, और मैं लोगों को ये बात प्रमोट करता हूँ।